दोस्तों, अगर आप लोग अपने मोबाइल फ़ोन से किसी भी सॉन्ग, किसी भी वीडियो, किसी भी ऑडियो को प्ले कर रहे हो और आप लोग के मोबाइल फ़ोन से जो आप लोग का आवाज़ है, जो सॉन्ग है, वो यहाँ पे सुनाई ही नहीं दे रहा है, कुछ प्रॉब्लम आ रहा है दोस्तों, आवाज़ बिल्कुल एकदम गायब हो गया है, आवाज़ आ ही नहीं रहा है। तो कैसे आप लोग इसको ठीक करेंगे, इस वीडियो में आप लोग को बताने वाले हैं। दोस्तों, अगर आप लोग किसी सॉन्ग को प्ले करते हो, किसी भी वीडियो को प्ले करते हो, इंस्टाग्राम यूज़ करते हो, यूट्यूब यूज़ करते हो और यहाँ पे आप लोग का जो सॉन्ग है, जो आवाज़ है, वो पूरा का पूरा गायब हो चुका है, आ ही नहीं रहा है, कॉल कर रहे हैं फिर भी नहीं आ रहा है, कुछ भी नहीं आ रहा है, तो इसको आप ठीक कर सकते हैं सिर्फ 1 क्लिक में। इस वीडियो को कंटिन्यू एंड तक देखिए, आप लोग बहुत ही आसानी से अपने साउंड प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं एंड आप लोग को बताते हैं कि कैसे आप लोग अपने इस प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं। अगर आप लोगों के मोबाइल फ़ोन से भी आवाज़ नहीं आ रहा है, आप लोग सॉन्ग वीडियो को प्ले कर रहे हैं, तो इसको ठीक कैसे करना है, चलिए आप लोग को बताते हैं। बहुत ही सिंपल है दोस्तों। इसके लिए आप लोग को करना क्या है, इस वीडियो को कंटिन्यू एंड तक देखना है और इस वीडियो पे नए हो तो वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और इस वीडियो को आप लोग को अपने दोस्त, फ्रेंड, रिलेशनशिप, व्हाट्सएप ग्रुप, इंस्टाग्राम ग्रुप हर एक जगह पे शेयर कर देना है ताकि हर कोई इस वीडियो को देख के अपने प्रॉब्लम को ठीक कर पाए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आप लोग को करना क्या है, इस प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए आप लोग को अपने मोबाइल फ़ोन में सेटिंग ऐप को ओपन करना है। अब मैं आप लोग को बताता हूँ आप लोग का ये प्रॉब्लम आता क्यों है। दोस्तों, आप लोग अपने मोबाइल फ़ोन में साउंड ऐप के अंदर, साउंड के अंदर जो सेटिंग होता है उसको आप लोग छेड़ देते हैं या फिर आप लोग अपने फ़ोन को किसी को देते हैं, किसी बच्चे को देते हैं, अपने बच्चों को देते हैं। आप लोग के बच्चे आप लोग का फ़ोन यूज़ करते हैं तो वो सेटिंग को छेड़ देते हैं, इसीलिए आप लोग के मोबाइल फ़ोन से आवाज़ नहीं आता है। कैसे करना है इसको ठीक, यहाँ पे नीचे आना है। नीचे आएँगे, यहाँ पे नीचे आएँगे, आप लोगों को यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है इस तरीके से। यहाँ पे देखिए, मैं पास में करके आप लोगों को दिखा देता हूँ, साउंड वाइब्रेशन। यहाँ पे देखिए साउंड वाइब्रेशन लिखा हुआ है, इस पे आप लोग को एक बार क्लिक करना है। इस तरीके से साउंड वाइब्रेशन पे क्लिक करेंगे आप दोस्तों। यहाँ पे आप लोग जैसे ही क्लिक करेंगे इस तरीके का एक पूरा का पूरा पेज ओपन होगा। यहीं पे आप लोग को कुछ सेटिंग को करना है। यहाँ पे देखिए मीडिया का जो सेटिंग है वो यहाँ पे पूरा का पूरा ऑफ है, इसको यहाँ पे पूरा का पूरा फुल कर देना है। यहाँ पे रिंगटोन का ऑप्शन है, इसको भी आप लोग को पूरा का पूरा फुल कर देना है और यहाँ पे अलार्म का ऑप्शन है, इसको भी आप लोग को इस तरीके से पूरा का पूरा फुल कर देना है। उसके बाद आप लोग को क्या करना है, यहाँ पे इस तरीके से नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद यहाँ पे आप लोग को चेक करना है, आप लोग के मोबाइल फ़ोन में डू नॉट डिस्टर्ब करके एक ऑप्शन होगा, इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे चेक करना है आप लोग का ये सेटिंग ऑन तो नहीं है। अगर ये सेटिंग ऑन है तो यहाँ से आप लोग को तुरंत इंस्टेंट इसको ऑफ़ करना है। इसको ऑफ़ करने के बाद यहाँ पे नीचे आना है। नीचे आएंगे, यहाँ पे दोस्तों पूरा का पूरा जो सेटिंग है आप लोग को चेक कर लेना है। जैसे यहाँ पे वाइब्रेट फॉर कॉल, इनसे कोई मतलब नहीं है। यहाँ पे एडिशनल सेटिंग में आएंगे, यहाँ पे सारा चीज़ सही है। यहाँ पे प्ले साउंड वगैरह वगैरह यहाँ पे आप लोग को चेक कर लेना है। डाई पैड टोन, यहाँ पे इस तरीके से सब कुछ सही है। इतना सब कुछ चेक करने के बाद यहाँ पे आप लोग को लास्ट सेटिंग कर लेना है। इतने में आप लोग का जो प्रॉब्लम है वो 100% फिक्स हो जाएगा। आप लोग को अपने मोबाइल फ़ोन में गूगल को ओपन करना है। यहाँ पे आप लोग को टाइप करना है इस तरीके से क्लीन स्पीकर। इस तरीके से यहाँ पे आप लोग को क्लीन स्पीकर लिख के सर्च करना है। यहाँ पे ये ऑप्शन से हो जाएगा, इस पे आप लोग को क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे इस तरीके का ऑप्शन आएगा। अब दोस्तों मैं आप लोग को जो कुछ भी सेटिंग बता रहा हूँ वो यहाँ पे दोस्तों, अगर आप लोगों का कोई भी सेटिंग छेड़ाया रहेगा या फिर किसी भी सेटिंग को आप लोग गलत कर दिए होंगे तो आप लोग का प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। अगर आप लोग के मोबाइल फ़ोन के अंदर हार्डवेयर में दिक्कत होगा तो वो सही नहीं होगा, जैसे कि आपका स्पीकर ख़राब हो गया हो या फिर कोई वायर डिसमैच हो गया हो, छोड़ दिया हो, तो ऐसे में आप लोग को शॉप पे जाना पड़ेगा। बट यहाँ पे पहले आप लोग इस सेटिंग को फॉलो करिए, उसके बाद ही अगर नहीं सही होता है तो आप लोग शॉप पे जाइए। यहाँ पे इसको ऑन करना है। यहाँ पे इस तरीके से साउंड होगा, बहुत तगड़ा साउंड होता है दोस्तों। इससे क्या होता है, आप लोगों के मोबाइल फ़ोन का जो स्पीकर है वो यहाँ पे क्लीन होता है। तो यहाँ पे आप लोग को 2-3 मिनट, 4 मिनट इस तरीके से कर लेना है। अगर इतना करने के बाद आपका जो प्रॉब्लम है वो यहाँ पे सॉल्व हो जाता है तो ठीक है, और अगर यहाँ पे सॉल्व नहीं होता है तो यहाँ पे आप लोग के मोबाइल फ़ोन के अंदर यानी कि हार्डवेयर में दिक्कत है। ऐसे में आप लोग को अपने मोबाइल फ़ोन को लेके अपने शॉप पे जाना पड़ेगा, मोबाइल के शॉप पे, और वहाँ पे आप लोग को दिखाना पड़ेगा। तो इस तरीके से दोस्तों आप लोग अपने इस प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं। अगर आप लोग को ये वीडियो अच्छा लगता हो तो वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, टेक केयर।